अगर एक गाड़ी आती है जो क्रैंक तो कर रही है बट स्टार्ट नहीं है, तो अगर आप स्ट्रेट अवे वैक्यूम गेज लगा सकते हैं उसको, और फिर आप उसको क्रैंक कराते हैं, स्टार्ट ऑब्वियसली नहीं हो रही थी तो खाली क्रैंक होता है इंजन गर गर की आवाज़ के साथ जब आप उसको देते हैं, तो इस गेज के ऊपर जो वैक्यूम है एक नॉर्मल इंजन का, अगर इंजन मैकेनिकली फिट है, हम यहाँ पे ये देखना चाहते हैं कि क्योंकि कई दफ़ा होता है कि गाड़ी क्रैंक करती है स्टार्ट नहीं होती, उसमें कंप्रेशन लॉसेस के बहुत इशू होते हैं जिसकी वजह से, या टाइमिंग का बहुत सीवियर इशू होता है, गाड़ी स्टार्ट नहीं कर पा रही होती। तो इसमें आप उनको रूल आउट, जो मैकेनिकल पार्ट है उसको रूल आउट कर सकते हैं इस गेज को उसी तरह से लगा के। आप इंजन को क्रैंक करें, इंजन क्रैंक करेगा, और ये जो प्रेशर है यहाँ पे, इसको 3 to 5 PSI, या 3 पे या 5 पे, इसको 0 पे नहीं रहना चाहिए, इसको 3 to 5, अगर ये 0 पे रहता है तो इसका बड़ा क्लियर मतलब है कि आपका इंजन कंप्रोमाइज्ड है मैकेनिकली।